रुद्र कौन है? जो आवेश में आकर अधर्म के मार्ग पर चलने वाले जीवों को अपने रौद्र रूप से उस जीव को नष्ट कर देते हैं, वो है रुद्र। और शंकर कौन है? बोले शंकर साक्षात अपनी भगवती गौरी के साथ, अपनी ज्ञान रूपी गणेश के साथ, कार्तिकेय के साथ कैलाश पर विचरण कर रहे हैं, वो है शंकर। और शिव कौन है? बोले शिव वो है जो बट वृक्ष के नीचे बैठकर समाधि लगाकर बैठे हैं। शिव कौन है? बोले शिव वो है जो कभी सब नहीं बनते, वही तो शिव है।